तो हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे LG टॉप लोड वॉशिंग मशीन की DL मतलब डोर लॉक को जो एरर है उसके बारे में। तो कैसे सॉल्व करते हैं, वीडियो लास्ट तक देखिए। तो इसका जो वोल्टेज है वोल्टेज बराबर आ रहा है, लेकिन जो लॉक है वो ओपन नहीं हो रहा है। अभी हम लोग कन्फर्म हो गया, उसका जो ये लॉक खुला है मेरा हाथ में, लॉक ही ख़राब है। उसका जो वोल्टेज ठीक है, किसी भी ठीक है, उसमें वोल्टेज बराबर ही दे रहा है। ये अभी नया डोर लॉक लगाने के बाद देखिए, अभी डोर भी लॉक हो गया और अभी वॉश भी चालू हो गया। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइए, और वीडियो अच्छा लगा तो चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे जानकारी वीडियो। और एक चीज़ और ध्यान दीजिए, कभी कभी उसका जो जैक है उसमें भी फंगस लगने की वजह से ऐसे होता है। तो एक बार ये भी ज़रूर ट्राई करना, अगर नहीं हुआ तो वोल्टेज चेक करके चेंज करना।